तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम आए हैं बहुत ही रहस्यमय जगह पर, जहाँ पर कहा जाता है कि राजा ने इसको शिकार के लिए बनवाया था। और कहा जाता है कि यहाँ पर बैठकर वो शिकार करते थे। और यहाँ पर आज रोने की आवाज़ आती है रात